एक एक फेक पे ध्यान दो। ओके नॉक। चलो चलो जल्दी चलो, पुश करते। एक नीचे उसको बचाने जा रहा हूँ, जल्दी चलो। चल नहीं दोनों नॉक है ऊपर टेरेस वाले। जल्दी जल्दी जल्दी, एक नीचे से गया ऊपर। गोलियां खत्म भाई मेरे पास 0। ये इधर है बंदे उधर। रेंजर छोड़ दे भाई। आया एक बंदा, नॉक, किल। एक और आ रहा है। ओए वही रो ओमी वही रहना। हाँ तुझे यार इधर आ जाओ, ऊपर है बंदे। आगे तेरे घर के पास से। ओके नॉक। शिट रिलोड। और एक और नो है ओके गया है अभी। उसको उठा दो, रेंजर उठा दो उसको, कोई एक जन उसको उठा दो। एक और बंदा है, एक जन नीचे ध्यान रखो, कूदा नहीं है वैसे वो। मैं मारूं क्या ऊपर जाके? हाँ चलो रेंजर में कवर फायर देता हूँ। पीछे। ओके गुड वन। स्क्वाड खत्म। भागो ओके नॉक। कोई और मार रहा है। अरे मैं ही मार रहा। तेरा डीपी और 6 बढ़िया किल मिल गया मुझे। एक और है कोई ऊपर ही। इधर पहाड़ के ऊपर से कोई मार रहा है। किधर? एनिमीज हाइड करो यार ओमी तेरे आगे, ओमी के सामने इधर कोई। इधर से ओके मैं लेफ्ट फ्लैंक कर रहा हूँ। रुकेगा हाँ नहीं दिखा। शायद, बंद किया होगा। नहीं है। कवर ले लो। पीछे वाले खत्म हो गए क्या? हाँ शायद एक ही मारा था। हो जाना चाहिए उन लोगों को। पीछे कोई दिख तो नहीं रहा है। ओके आया उधर, पसड़ हो गई उधर ओमी की। गुड वन, बट नॉक हुआ ना वो। इधर से कोई चली गोली। ओके नहीं हाँ नॉक हुआ था, किल कर दिया उसको। इधर पे गोली चल रही है, वेस्ट में। इधर से भी चली थी। इधर बंदा है देख, स्नाइपर रहता मारो। तो अपन अंदर चलते हैं। कोई मारा मेरे को गाइस। वही मार रहे हैं। वही से मार रहा है वो, उसके पास है, दीवार के पास है नीचे। ओके मेरे को दिख गया, यहाँ पे है। पड़ा एक बॉडी। वहाँ 3 लोग है गाइस, 3 लोग है, पूरा स्क्वाड है। वहाँ पे है, वॉल के पीछे क्या? एक और बॉडी पड़ा। एक और मेरी। कितने शॉट मार रहे हो यार इनको मैं। तो ड्रॉप कौन मंगाया? प्लेयर मंगाया लेकिन वो 20 के बाहर चला गया। वो गाइस उधर ही है गाइस, तीनों लोग उधर ही है। उधर ही किधर? यहाँ पे दीवार के पीछे, घर के अंदर। दीवार के पीछे, बट अभी घर के अंदर चले गए शायद वो। सर्कल के अंदर आ जाओ। आया दिखा, एक निकला पेड़ के पीछे है वो, ये वाले।
पीछे से कोई है। अब पीछे भी मार रहा कोई। पीछे से पड़ा उसको नॉक किया मैंने। ओए मारो। अरे किधर से मारा रे? शिट, आओ मैं उधर। स्मोक डाल सेफ दोनों पत्थर के पीछे आ रहा है, चल के आ रहा है। रेंजर रेंजर आजा इधर। अरे नंबर रेंजर नंबर 2 अरे नंबर 2 भाई मेरे को दिख रहा था बंदा, अभी रुको। कहाँ गया? दिखा? हाँ मेरे को दिख रहा है सामने। 210 पे 240 255 आ रहा है चल के। आ रहा है। मेरे को भी रिवाइव दे, मैं मर गया। ग्रिम उसको रिवाइव दे दो। मेरे को रिवाइव दे, जल्दी। एक गया। अरे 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 वो कोई और है। रेंजर रुक जा, अकेले पुश मत कर। अकेले पुश नहीं कर रहा मैं, बस किल कंफर्म किया। वो आया है सामने से। भाई पीछे से मारा, पीछे ओके एक गया। आकाश। अरे स्मोक डाल दिया मैंने, स्मोक डाल दे। पीछे नहीं गिरा रे, स्मोक नहीं गिरा। ओके हाँ दिख रहा है मेरे को। पीछे इधर दोनों तरफ से शिट मैन, वो लोग ने घेर लिए। मारना इधर। अरे इधर आ जा रिवाइव कर एक को। किधर हो तुम लोग? पीछे ही हो? मेरे पास तो वो भी नहीं है। रेंजर पीछे 120 पे। रेंजर 120 ओमनी मैं मर गया। पे यार। ओमनी जा हूँ भाग के। सब मरे हुए हो क्या? हाँ वही तो बोल रहा हूँ। तो आओ भाग के क्या। ये है तो तू लोग अब। चल कोई नहीं रेंजर। अबे मेरे पास 7.62 की गोली नहीं है, प्रॉब्लम ये हुई है। ओके वो लोग मार रहे हैं अभी भी। फिर से स्मोक डाला। हम लोग को ऐसे गाइस जाना है सर्कल पे ही। रिवाइव कर लो। इधर आओ मेरे साथ। ओके इधर है रेंजर। अरे बोल रहा हूँ लोग है वहाँ पे। अरे वो थोड़ा सा राइट से है कोई। मेरे पास 7.62 की गोली ढूंढ रहा हूँ मैं अभी भी। ग्रीम आराम से। मेरे से ले ले, मेरे से लूट ले, बहुत है। स्नाइपर अभी लेके कहाँ तू मर गया। जाऊँगा? अरे पीछे ही तो है पत्थर, सब मिल जाएगा तेरे को। 4x SKS M41 7.62 चल जाएगा। ग्रीम उसको मार। मेरे लिए help ग्रीम उसको किल कर दिया। हाँ वो सारे किल हो गए थे। नहीं जो 120 से मार रहा था जो किल है ना। नहीं हाँ मार दिया उसे। ओके 120 नहीं, इधर 240 की तरफ। ओके तो अभी चलते सर्कल पे। एक दिखा मेरे को 115 पे। इधर मार्क कर 115 ये कौन पीछे मार रहा कोई है। पीछे कोई है। इधर से कौन मारा रे? यार एक तो ये सांप बन जाते हैं ना, बहुत गुस्सा आता है। आप आपको तो लोग से मारेंगे। इधर से भी बंदा है, उधर से भी बंदा है। ओके मेरे को दिख गया। ओके गया वो। एक बंदा और दिखा मेरे को सामने। नॉक। ओके वो दिखा। अरे यार उसने देख लिया मेरे को। उसके बंदे को नॉक कर दिया मैंने। शिट ग्रिम रिवाइव। ग्रिम थोड़ा पीछे आ जा, मेरे पीछे। ग्रिम मेरे पीछे। अरे इधर से एक और मारा, इधर से। हाँ मेरे पीछे रहना। है क्या? नहीं स्मोक है क्या? स्मोक नहीं। बहुत बढ़िया, हाँ वही है। शिट ये कौन मार दिया? अरे इधर से भी मारा रे, वही तो बोला था, इधर से भी मारा। रेंजर तरफ से मारा। रेंजर स्मोक है ओके नहीं मेरे पास नहीं है। यार कैसा। रिवाइव दोनों नॉकआउट है। पेड़ के पीछे हो क्या? अरे यार इधर रेंजर रुक जा रेंजर। देख 120। अरे रेंजर उधर ही अरे यार 120 पे मार रहा है। रेंजर आजा। ये एक को रेंजर कर देता। भाई आजा यार, पहले रिवाइव कर दे। तू मर जाएगा तो गेम खत्म हो जाएगा। अरे क्या कर रहा है? जल्दी ग्रिम गया।
क्या करूं? अब जोन चलने लगा। वो इधर से कौन मार रहा है? ए यार शिट, ये और बता दिया तुमने लोकेशन। दिख गया मेरे को। अबे यार जोन अलग चल रहा है। दिखा मेरे को भी। अरे देख उधर ही देख पत्थर के पास, दिखा पत्थर के दिखा। अरे बच गया यार। मर ही पास। गया मर वो गया तो। मर गया वो मर गया। छोड़ दे ग्रेनेड, छोड़ दे, मर जाएगा ना। किधर किधर किधर? एक ही बचा है, आराम से। ठीक है, ठीक है। ऊपर वाले को मार दिया क्या? एक वो उस पत्थर के हाँ मार दिया, उसने मार दिया। उसी ने मार ओके, दिया। ये बंदा जा रहा था सामने इधर, पहुंचे ये उसको। ये बंदा 190 की तरफ जा रहा था, तो वहां पे कोई होगा। हम लोग सर्कल पे नहीं है, ठीक है। नहीं यूजली दूर जाते हैं लोग। अरे मॉली वॉली कुछ रहे तो फेंको। नहीं है, बॉम्ब लास्ट था मेरा। अरे वो झाड़ के पास से लग रहा है 150 वाला। देख 150 वाला। किधर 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 किधर? नहीं ऐसे स्प्रे। ट्राई कर रहा हूँ भाई, स्प्रे तो करना पड़ेगा ना। तो झाड़ के पास ही रहेगा साला। नहीं अरे लगा झाड़ नहीं, से एक को जगह मत मत देखो, पीछे भी देखो। अरे पीछे से ही आ रहा है। पूरा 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 लेफ्ट में, हाँ पूरा। ये हाँ, बहुत बढ़िया। सही है। गुड वन गुड वन।